हम सबसे पहले इसमें दही डालेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर हमने इसमें बिहारी शान मसाला डाला। फिर हमने ये ब्लेंड किए हुए प्याज ये हमने डाल दिया इसके अंदर, तकरीबन 1 से 1.5 गट्ठी। ओके, लहसुन का पेस्ट, ऑयल ये भी हमने इसमें ऐड कर दिया। और ये कुटी हुई मिर्च और सॉल्ट थोड़ा थोड़ा लेना है, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ऑलरेडी शान मसाले में मिक्स है। ये हमने इसमें डाल दिया। अब चाहें तो आप इसको चम्मच से मिक्स करें, चाहे तो हाथ से करें। मैं हाथ से करती हूँ क्योंकि हाथ से जो लज्जत आती है, जो मिक्सिंग होती है, वो चम्मच से नहीं आती। ओके, बिस्मिल्लाह। ओके, ये हमने डाल दिया। ये इस शक्ल में हो जाएंगे, ठीक है। अब चाहें तो आप इसको फ़ौरन भी बना सकती हैं, चाहें तो कुछ देर के लिए मैरिनेट करने के लिए आप फ्रिज में रख दें, ठीक है। मैं एक बार फिर रिपीट कर दूं। चिकन 1 से 1.5 पाव है। इसमें मैंने ग्लैंड की हुई पीसी हुई प्याज मैंने डाली है 1 से 1.5 गट्ठी। लहसुन का पेस्ट 1 खाने का चम्मच। शान बिहारी कबाब मसाला 1 बड़ा खाने का चम्मच या 1.5 ले लें, आपकी मर्ज़ी, जितना तीखा खाते हैं या फीका खाते हैं, जो भी 1.5 चम्मच आप ज़रूर लें खाने का, 1 से 1.5 पाव में। और ज़्यादा बना रही हैं, 1 किलो का बना रही हैं, तो आप पूरा 1 डब्बा, 1 पैकेट ले सकती हैं। पूरा 1 पैकेट आपको डालना पड़ेगा। दही की मकदार, सब चीज़ों की मकदार थोड़ी सी आपको बढ़ानी पड़ेगी, लेकिन चूँकि मैंने 1 से 1.5 पाव की बना रही हूँ तो मैं आपको उसी हिसाब से चीज़ें बताई हैं। प्याज हमने डाल दी है, लहसुन पिसा हुआ, बिहारी शान मसाला, कुटी हुई मिर्च थोड़ी सी, थोड़ा सा सॉल्ट, ऑयल, और हमने उसमें ये डाला। ऑयल के साथ हमने इसमें बिहारी कबाब मसाला, लहसुन, पिसी हुई प्याज, 1.5 गट्ठी, दही, कुटी हुई मिर्च और सॉल्ट, ठीक है। ये चीज़ें डाल के आप इसको हाथ से मिक्स करना है, ठीक है। अब इसको मिक्स करके आप इसको चाहे तो मैरिनेट करने के लिए आधे घंटे के लिए रख दें, चाहे तो आप फ़ौरन बना लें, ठीक है। और हमने इसमें फिर जब ये तैयार हो जाएगा तो फिर हमने इससे कोयले का धुआं डालेंगे। ओके, अब हम स्टार्ट करते हैं।